अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खांसी का मौसम चल रहा है क्योंकि एक तो बारिशें नहीं हो रही हैं और खुश्की बहुत ज़्यादा मौसम के अंदर मौजूद है। और इस खुश्की की वजह से खांसियाँ बहुत ज़्यादा लग रही हैं और खांसी भी ऐसी है कि किस्म किस्म के शरबत पीने पड़ते हैं, मुख्तलिफ़ डॉक्टर्स के और हकीमों के शरबत भी पीने पड़ते हैं, तब जाके कहीं आराम होता है। लेकिन ज़्यादा लोगों को आराम नहीं होता। तो उन्हीं लोगों के लिए मैं आज एक नुस्ख़ा बताता हूँ आपको। खांसी के पहले आपको इलामात बता देता हूँ कि जो खांसी बंदा खांसता है, बलगम सीने से ख़ारिज नहीं होता, फेफड़ों में फंसा हुआ होता है और बंदे को खांस-खांस के उसकी पसलियों में दर्द हो जाता है, जिस्म तंग हुआ हुआ होता है। और इसके अलावा जो है बलगम थोड़ा-सा कहीं जाके बहुत खाँसने के बाद ख़ारिज होता है। तो ऐसे खांसी जो है ये बंदे को बहुत तंग कर देती है, बंदा साँस लेना भी अज़ाब समझता है अपने लिए। तो मसला तो बज़ाहिर बहुत बड़ा है, लेकिन छोटा-सा उसका इलाज होता है, अल्लाह पाक करता है, करम भी हो जाता है और इंसान जल्दी से सेहतयाब हो जाता है और उसके फेफड़े भी मज़बूत हो जाते हैं। तो आज का नुस्ख़ा मैं आपको बताता हूँ कि वो 2 चीज़ों पर ही मुश्तमिल है। आपने वो 2 चीज़ें ले लेनी हैं और इसको इस्तेमाल करना है, अल्लाह पाक इंशाअल्लाह आपको सेहत देगा। तो आइए देखते हैं कि वो कौन-सी चीज़ें हैं। तो ये मेरे पास 2 चीज़ें हैं, आपने इसमें से ले लेनी है काकड़ा सींगी। ये है काकड़ा सींगी, ये आपने ले लेनी है। इसके अंदर आपने किसी चीज़ से साफ़ कर लेना है, इसके अंदर जाला सा बना हुआ होता है, तो वो जाला आपने लाज़मी तौर पे साफ़ कर लेना है, ठीक है जी। और ये लेना है आपने, इसका वज़न होगा 20 ग्राम, 20 ग्राम इसका टोटल वज़न होगा। दूसरी चीज़ आपने लेनी है पिपली, इसको कहते हैं पिपली, फिल दराज भी कहते हैं, मग्घम भी कहते हैं। बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की चीज़ है, बहुत ज़्यादा मिसाइल के ऊपर ये काम करती है और अच्छा रिज़ल्ट देती है। तो ये आपने ले लेनी है 10 ग्राम। ये दोनों चीज़ें आपने ले लेनी है और इनको अच्छी तरह जो है ग्राइंड कर लेना, ठीक है? या इसको पीस लिया जाए चट्टू-वट्टी में डाल के तो भी अच्छा है। तो ये आपने ले लेनी है 10 ग्राम, 20 ग्राम एक चीज़, 10 ग्राम पिपलियाँ ले लेनी है। तो दोनों चीज़ों को आपने अच्छी तरह ग्राइंड कर लेना है और उसके बाद उसमें माजून बनाना है, यानी शहद डाल लेना है और माजून बन जाएगी। अब ये छोटी चम्मच आपने सुबह लेनी है और दूसरी छोटी चम्मच जो है शाम को ले लेनी है, खाने के बाद सादा पानी से ले लें आप। तो इंशाअल्लाह जो लोग अल्लाह पाक सेहत देगा और सीने की जकड़न भी ख़त्म होगी और आपकी खांसी को आराम आ जाएगा इंशाअल्लाह। ठीक है जी, अपनी दुआओं में याद रखें। ओके, अल्लाह हाफ़िज़।